बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सर्दी का मौसम आते ही तकरीबन हर घर से खांसी की आवाज आती है। किसी को नज़ला, किसी को जुकाम तो किसी का गला खराब होता है। आज के प्रोग्राम में मैं आपको एक इंतहाई आसान और घरेलू नुस्खा बताऊंगा जो तकरीबन हर घर में मौजूद होता है। इसके सिर्फ 3 से 5 दिनों के अंदर ही आपको अफाका मिलेगा। वैसे तो इसकी पहली खुराक ही अपना असर दिखाएगी। आज के नुस्खा के अज्जा नोट कर लें। पहले नंबर पर हमें सौंफ चाहिए। ये आपने 20 ग्राम लेनी है, तकरीबन 2 चम्मच खाने वाले बड़े। सौंफ मैदा की गैस, तेजाबियत और हाजमा के लिए तो काम करती ही है, लेकिन इसके साथ साथ इससे नज़ला, जुकाम और गले की खराश से भी आराम मिलता है। सांस की नालियों में जमे हुए बलगम को पतला करके खारिज करती है। सौंफ रात की खांसी में खास तौर पर इंतहाई मुफीद है। दूसरे नंबर पर हमें मुलट्ठी चाहिए। ये आपने 10 ग्राम लेनी है, तकरीबन 1 चम्मच खाने वाला। मुलट्ठी गले की खराश और सांस की नाली में जमी हुई रतूबत को पतला करके खारिज करती है और फौरी आराम देती है। इससे नज़ला, जुकाम, खांसी और गले की खराश से फौरी सुकून और आराम मिलता है। तीसरे नंबर पर हमारे पास है काली मिर्च। ये आपने 6 अदद लेनी है। काली मिर्च एलर्जी का बेहतरीन कुदरती इलाज है। बंद नाक को खोलती है। ऐसे मरीज जिनको छींकें बहुत ज्यादा आती हैं, आवाज बैठ जाती है, सांस मुश्किल से आता है, इसमें इंतहाई मुफीद है। काली मिर्च दमा के मरीजों के लिए भी बहुत ही मुफीद है। चौथे और आखिरी नंबर पर हमारे पास है सूंठ। ये अदरक को खुश्क करके बनाई जाती है। इसको आपने 5 ग्राम लेना है, तकरीबन 1 चम्मच छोटा चाय वाला। सूंठ एक कुदरती एंटीबायोटिक का काम करती है, जिस्म में हरारत पैदा करती है, कुव्वत मुदाफियत को बढ़ाती है, नज़ला, जुकाम, गले की सूजन में फौरी आराम देती है। बनाने का तरीका सुन लें। चारों चीजों को 1 लीटर पानी में डालकर उबालें। इसे हल्की हल्की आंच पर पकने दें। पानी जब आधा रह जाए तो फिर चूल्हा बंद कर दें। इसको छान लें और दिन में 2 मरतबा इस्तेमाल करें, 1 कप सुबह और 1 कप शाम। अगर तबीयत ज्यादा खराब हो तो आप दिन में 3 मरतबा भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसको आपने खाने से 30 मिनट पहले या खाने के 30 मिनट बाद इस्तेमाल करें। इस मशरूब को अगर आपने सुबह बनाया है तो शाम तक इस्तेमाल कर लें, मतलब इसको बनाकर नहीं रख सकते। रोजाना आपने इसको ताज़ा ही बनाना है और इसको हमेशा नीम गर्म ही पीना है। आप चाहें तो नीम गर्म हालत में इसके अंदर 1 चम्मच शहद भी शामिल कर सकते हैं। 1 साल से कम उम्र बच्चों को ये ना दें। हामला खवातीन भी ये इस्तेमाल ना करें। 1 से 3 साल तक के बच्चों को आधा चम्मच 2 टाइम इस्तेमाल करवाएं। 3 से 7 साल के बच्चों को 1 चम्मच सुबह शाम और 8 से 12 साल तक के बच्चों को आधा कप सुबह शाम दें और फिर 13 साल से ऊपर तमाम लोग 1 कप सुबह शाम इस्तेमाल करें। ये था मेरा आज का मालूमाती प्रोग्राम नज़ला, जुकाम, खांसी और गले की खराश का कुदरती इलाज के ऊपर। प्रोग्राम से मुतल्लिक कोई भी सवाल हो तो आप नीचे कमेंट्स में पूछ सकते हैं। मैं इंशाल्लाह जवाब देने की कोशिश करूंगा। इसी के साथ मुझे इजाजत दीजिए। दोबारा किसी नई मालूमाती वीडियो के साथ आपकी खिदमत में फिर हाजिर होऊंगा। तब तक के लिए इजाजत। अपने अहले खाना और अपने दोस्तों का बहुत ज्यादा ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज, वस्सलाम।